हेलो। ये है मिकीस के एरियन फ्रोस्ट K8 Pro। अब मैंने इसे ही क्यों लिया? ये सवाल तो आप पूछोगे। वेलकम बैक टू 100 डेज 100 वीडियोस चैलेंज। देखो, एक तो इसमें काफी कस्टमाइजेशन में कर सकता हूं एंड इसका पूरा बिल्ड एल्यूमिनियम फ्रेम का है। उसके साथ आपको कस्टमाइजेशन RGB लाइट्स भी मिलेगा एंड ये कंफर्टेबल है 3 पिन एंड 5 पिन का मैकेनिकल स्विचेस के साथ। बल्कि इसमें अप टू 3 डिवाइस कनेक्ट भी कर सकते हो एंड मेरा मैक इसमें इजीली कनेक्ट हो जाता है। एंड सबसे कूल तो इसका बैटरी है। लास्ट चार्ज 10 दिन पहले किया था, अभी भी बैटरी है इसमें। एक 2 लेयर हाइट एडजस्टमेंट के साथ भी आता है एंड ये साउंड। चलो अभी आप गेस करो कि इसका प्राइस क्या हो सकता है एंड देन पिन कमेंट चेक कर एंड हम कल मिलते हैं।